आखिर इस पूरी दुनिया का सबसे खतरनाक जानवर कौन सा है? ये ना तो कोई मगरमच्छ है और ना ही कोई शार्क और ना ही शेर चीता, और ये हजारों सालों से इस धरती पर जिंदा है और इतना खतरनाक है कि कभी भी किसी भी जानवर को मार देता है। इस जानवर को 1963 तक ब्रोंस जू नाम के चिड़ियाघर में रखा गया था, जिसे देखने के लिए लोग दूर दूर से आते थे। और ये इतना खतरनाक था कि उस टाइम पूरी दुनिया में फेमस हो गया था। और जब जू वालों ने इस जानवर को दुनिया को दिखाया, तब पता चला कि वो जानवर नहीं बल्कि अंदर एक शीशा लगा था, जिसमें लोग खुद को ही देख रहे थे। मतलब हम इंसान इस धरती के सबसे खतरनाक जानवर हैं, जो इस धरती को बर्बाद करने में लगे हुए हैं।